में निकला के टाइम हम लोग का 11 बजे का अध्यक्ष जी 11 बजे का टाइम था। पहले इसके पहले दूसरा डेट था। हमने फोन लगा करके पूछा कि बोले कि नहीं अध्यक्ष जी कहें कि 22 तारीख को। चलिए ठीक है। संजोग से कल मेरा 1 तारीख था। हम परसों के निकले हैं घर से। देखा जाए मेरी हालत क्या है आज। और कल हमारे ऐसे गुरुवर वकील हैं, आज के डेट में कल डेट दे दिए। अभी फोन करते हैं हम मोतिहारी में हैं। हम कहें क्या सर क्या करें हम। अच्छा बाबा कोई उपाय लगाइए। आज मंगलवार है, जब तक सुंदरकांड का पाठ नहीं होगा तब तक हम कहीं जाएंगे नहीं। पाठ किए, अभी तक हम खाना नहीं खाए हैं। यही हमको रास्ते में शरबत पिलाए हैं ऊख का। वकील साहब को गए, फिर गए जाकर के हम जल्दी भाई मूव कीजिए, हमको जाना है। हम मोटरसाइकिल से थे, भागे भागे तब तो गुमटी पर हमसे भेंट हो गई छबराबास में। गुमटी बंद था, पकड़ा गए हमको। हाँ अच्छा। तो देखिए जब तक इनके साथ हम लोग अपने प्रेम को नहीं जोड़ेंगे, जब तक प्रेम नहीं जुटेगा कि ललबाबू सिंह हमारे अपने हैं। एक कवि लिखा है, प्रेम न बारी उपजे प्रेम न हाट बिकाए, राजा प्रजा जो मिले शीश दे सो ले जाए। प्रेम किसी का गुलाम नहीं होता है और यह बाजार में नहीं बिकता है। बारी मतलब खेत में नहीं उपजता है। प्रेम देने से प्रेम मिलता है, जो प्रेम आज ललबाबू सिंह के द्वारा हम लोगों को मिल रहा है। एक और कवि एक जगह लिखा है कि दो सुमन खिले दो हृदय मिले, दो सपनों ने श्रृंगार किया, दो दूर देश के पथिकों ने संग संग चलना स्वीकार किया। अगर इस भाषा को हम लोग समझ रहे हैं तो कहीं कोई रुकावट नहीं है, कोई बाधा विघ्न हम लोग के बीच में नहीं आएगी। जब हम लोग संगठित हो गए हैं, ललबाबू सिंह के लिए हम लोग जी जान लगा दिए हैं, तो सफलता हम लोग के हाथ में मिलेगी। सफलता एकदम निश्चित मिलेगी। जो कार्यकलाप अभी हम लोग के साथ अभी हम बताए हैं कि जिनके लिए हम लोग इंजीनियर साहब के लिए क्या नहीं किया। हमारे धनहर दिवली पंचायत में हम खड़ा होकर के बूथ छापने वाले व्यक्ति हम लोग हैं उनके लिए, लेकिन भेंट नहीं होती है। फोन करने पर 50 बार फोन कीजिएगा तो कभी उनका पीए उठा नहीं पाएगा। वो व्यवसायी हैं, वो व्यवसाय करते हैं। बस बहुत अच्छा, बहुत अच्छा व्यवसाय करते हैं। धनहर देवी और परसौना बीजेपी का गौर था, गौर था, वो गौर को तूर दिया गया उन्हीं के लिए। टूर करके तब हम लोग हुआ कि भाई चलो भाई जात हम लोग के जात है संबंधी। तब देखिए वो जाते हैं कपरिया और ज्यादा नहीं कहेंगे। अब कपरिया अर्जनगर जुमाई टोला नाराबाद नारायण खान जी। हाँ हाँ बेटा